तो हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे इस चैनल पे। तो दोस्तों, आज हम चलिए मोबाइल से आपको टाइपिंग करके दिखाते हैं और हम अपने स्पीड के बारे में बताएंगे और जो गलती होगा उसको सुधारने का प्रयास करेंगे और अंत में आपको ये भी बताएंगे कि हमको टाइपिंग करते समय किन किन गलतियों को या किन किन बातों को ध्यान रखना है, किन किन बातों को ध्यान रखना है जिससे हमारा टाइपिंग स्पीड में क्या हो, थोड़ी सी इंक्रीज हो और हमारा टाइपिंग स्पीड अच्छा हो। तो चलिए हम आपको टाइपिंग करके बताते हैं और नेक्स्ट वीडियो में आपको हम टाइपिंग कैसे करना है। ऐसे तो आप सभी को पता ही होगा कि सभी क्या है, इस फिंगर का कमाल है। अगर आपका ये वाला फिंगर जो है ना, दोनों फिंगर, दोनों हाथों का फिंगर अगर मान लीजिए कि अगर कीबोर्ड पे बैठ गया तो समझिए कि आप कर लीजिएगा टाइपिंग। टाइपिंग केवल क्या खोजता है, प्रैक्टिस। जितना आप प्रैक्टिस कीजिएगा उतना ही क्या होगा, टाइपिंग स्पीड बनेगा। चलिए हम आपको मोबाइल से ही टाइपिंग करके दिखाते हैं और अपने गलती, जितना हमारा गलती होगा उसको एक मतलब समझिए कि उसको सुधारने का प्रयास करेंगे और आपको हम बताएंगे कि हमारा गलती क्यों हुआ है। उस गलती को नेक्स्ट वीडियो में समझिए कि सुधार दिया जाएगा। तो आप बस हमारे वीडियो में बने रहिए और अंत में हम ये भी बताएंगे कि हमको किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए टाइपिंग करते समय। चलिए हम आपको टाइपिंग टेस्ट लगा कर दिखाते हैं। तो सबसे पहले देख लीजिए कि हमारा ये क्या है। यहाँ पे देखिए हमारा कीबोर्ड है। इसी कीबोर्ड की सहायता से हम क्या करेंगे कि टाइपिंग करेंगे। तो चलिए हम टाइपिंग करके दिखाते हैं। हम टाइपिंग करते हैं, एक ऐप आता है जो टाइपिंग बाबा करके ऐप आता है। तो हम चलिए आपको हम दिखा देते हैं वाला ऐप को, इसको छोटा कर देते हैं। अब देखिए ये वाला जो हमारे साथ ऐप है ना, टाइपिंग बाबा, इस टाइपिंग बाबा को हम ओपन कर लेंगे और चलिए इसमें हम एक टेस्ट लगाते हैं। इसमें हम टेस्ट लगाते हैं और 5 मिनट का टेस्ट लगाएंगे। 5 मिनट का टेस्ट लगाएंगे और उस 5 मिनट में हम अपने एक्यूरेसी पे ध्यान देंगे और गलतियों को कोशिश करेंगे कि कम गलती हो, क्योंकि एक्यूरेसी बहुत मायने रखता है। तो चलिए हम आपको अंत में बताते हैं हम अपने टाइपिंग स्पीड के परफॉर्मेंस के हिसाब से कि क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए। चलिए हम शुरू करते हैं। यहाँ पे क्या करेंगे कि हम टाइपिंग टेस्ट ले लेंगे। अब टाइपिंग टेस्ट में टाइमिंग हम यहाँ पे चूज कर देंगे 5 मिनट का। 5 मिनट का चाहे 2 मिनट का, चलिए 2 मिनट का टाइपिंग टेस्ट लगाते हैं। उसके बाद हम अपने गलतियों को सुधारने का प्रयास करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। और ये हमारा टाइपिंग करने का मेन मुद्दा यह है कि हम आपको बता सकें, क्योंकि देखिए टाइपिंग करते समय क्या क्या बातें माइंड में चलती हैं। टाइम मशीन को चुनते हैं और 2 मिनट का टाइपिंग टेस्ट लगाते हैं और उसके बाद हम आपसे बात करते हैं। इसको यहाँ रख देते हैं। देखिए 2 मिनट का टाइपिंग टेस्ट है। टाइपिंग करते समय माइंड को एकदम
तो देखिए दोस्तों, हमारा रिजल्ट निकल चुका है और रिजल्ट में आप क्या देखिएगा, देखिए हम भी गलती किए हैं और उस गलती का मेन कारण हो जाएगा। देखिए क्या है, आपको दिखाते हैं। अब देखिए यहाँ पे क्या है कि हमारा यहाँ देखिएगा ना, इधर तो करेक्ट एंट्री 100 है, 100 है और गलती किए हैं 14 को, यानी कि 14 क्या है, हमारा गलती हुआ है। और ये 14 क्यों गलती हुआ है, गलती होने का कारण क्या है, अब हम आपको ये बताएंगे कि टाइपिंग करते समय आपको क्या ध्यान रखना है, यानी कौन सी बात आपको ध्यान में रखना है और कैसे टाइपिंग करना है। तो चलिए देखिए हमारा ये 14 कैसे गलती हुआ है अब हम आपको बताएंगे। और देखिए हमारा ग्रोस स्पीड कितना है, 59। अब देखिए यहाँ क्या है हमारा, मान लीजिए कि हम टाइपिंग किए हैं 2 मिनट का, 2 मिनट का टाइपिंग किए हैं और हमारा देखिए ना यहाँ पे एक्यूरेसी रेट कितना है, 87 है। एक्यूरेसी रेट 87 है, यानी कि हमारा एक्यूरेसी कितना है, 87 है। और यहाँ पे स्पीड देखिए, स्पीड देखिएगा तो 52 है। तो 52 देखकर आपको खुश नहीं होना है। आप सोचिएगा कि हमारा 52 का एकदम स्पीड आ रहा है, नहीं, 52 का स्पीड है लेकिन एक्यूरेसी कम है। आप गलती कर रहे हैं, हम गलती कर रहे हैं, उस गलती को स्वीकारना है, उस गलती को सुधारना है। क्योंकि देखिए अभी तत्काल में क्या होगा कि BSF HCM का एग्ज़ाम होगा, उसके बाद टाइपिंग होगा। और टाइपिंग देखिए एक्यूरेसी, हम कहते हैं ना कि एक्यूरेसी बहुत मायने रखता है। आप जितना कम गलती करिएगा ना उतना बेस्ट है। आप अगर मान लीजिए कि आपका कोई भी एग्ज़ाम ले लीजिए तो उसमें 35 प्लस रहना चाहिए आपका स्पीड, लेकिन देखिए आपका 40 का भी अगर स्पीड आ रहा है ना और एक्यूरेसी जो है 95, 96, 97 है, तो आप समझिए कि आप बहुत अच्छा ट्रैक पे हैं। लेकिन अगर आपका स्पीड 60 आ रहा है और एक्यूरेसी 80 आ रहा है, 75 आ रहा है, तो आप समझिए कहीं सिलेक्ट नहीं हो पाइएगा। तो हमको एक्यूरेसी सुधारना है। अब हमारा ही देख लीजिए, हमारा कितना है, नेट स्पीड कितना है, 52 है। तो हम खुश थोड़े होंगे, खुश होने से कुछ, हम तो खुश हो सकते हैं, लेकिन देखिए यहाँ पे मेन हमको यहाँ ध्यान देना है, इस एक्यूरेसी पे हमको देख कर चलना है कि एक्यूरेसी हमारा कितना है, 87 है। 87 से हमारा कुछ नहीं होगा, कम से कम यहाँ हमको होना चाहिए 96, 97। ये वाला एक्यूरेसी हमको मान कर चलना है और मान कर क्या यहाँ तक हमको पहुँचना है, तभी हम जाकर कहीं ना कहीं टाइपिंग में सिलेक्ट हो पाएंगे। तो चलिए हम अपनी गलतियों को बताते हैं ताकि आप वो गलती ना करें। तो सबसे पहले देखिए हमारी गलती, ये जो 14 गलती होने का कारण क्या है, 14 गलती होने का जो हमारा कारण है, 14 गलती होने का कारण जो है हमारा कारण यह है, देखिए सबसे पहले आप जब टाइपिंग करने बैठिए ना तो घबराइए मत। ये मत सोचिए कि आज हम एकदम हाली हाली टाइपिंग करेंगे। तो देखिए जल्दी जल्दी टाइपिंग आपको करना है, ठीक है, लेकिन कोशिश इतना करना है कि हम गलती नहीं करें। 1-2 गलती हो ही जाता है, क्योंकि आप कुछ टिपिएगा और टिपाएगा कुछ, तो आपको माइंड में लेकर चलना है, लेकिन ज़्यादा गलती नहीं करना है। आपको ये पहला पॉइंट कोशिश करना है, माइंड रिलैक्स रखना है। टाइपिंग करते समय आप किसी इधर उधर की बातों को सोचकर माइंड को प्रेशर में नहीं डालना है, क्योंकि अगर माइंड प्रेशर में रहेगा ना तो एकदम फिक्स है कि आप टाइपिंग में गलती करिएगा। तो हमारा वहीं हुआ, टाइपिंग कर रहे थे और बीच में पापा जी आ गए, तो वहाँ थोड़ा सा माइंड सेट गलत हो गया और वहाँ हम कुछ गलती कर दी। तो देखिए ऐसा होगा जब आप टाइपिंग करिएगा ना, जब उस माहौल में भी टाइपिंग करिएगा तो अगल बगल में टाइपिंग का आवाज़ इधर उधर गूंजता रहेगा। तो आपको अपने माइंड को क्या करना है, रिलैक्स रखना है और फोकस एकदम टाइपिंग पे बनाए रखना है, ताकि हमारा टाइपिंग गलत ना हो। और माइंड में क्या करिए कि टारगेट बैठाइए। अब जैसे हमारा क्या है, आज 87 आया है, तो हमारा टारगेट क्या रहेगा कि कल हमारा 87 से ऊपर आए, यानी कि 87 से ऊपर कहने का मतलब कि 90 आना चाहिए, 92 आना चाहिए, 95 आना चाहिए, लेकिन नीचे नहीं आना चाहिए। तो ये टारगेट, पहला टारगेट सेट करिए। अब उस टारगेट से हम नेक्स्ट वीडियो में आपको बताएंगे। और नेक्स्ट वीडियो जो होगा टाइपिंग टेस्ट, वो 5 मिनट का होगा, ये 2 मिनट का था। देखिए जितना टाइम टेकिंग ज़्यादा रहेगा उसमें आपको अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा और उसमें आप अच्छे से परखिएगा। क्योंकि देखिए कम टाइम का रहेगा तो आप उसमें स्पीड बढ़ेगा ही बढ़ेगा, फिक्स है। तो हम
कल नेक्स्ट वीडियो में 5 मिनट का टाइपिंग टेस्ट लगाएंगे और उसमें कितना गलती होता है और कितना गलती हम करते हैं, क्योंकि हम उसको टारगेट से चलेंगे और टारगेट से ले चलेंगे। ठीक, तो 5 मिनट के वीडियो में हम आपको कम से कम गलती करके दिखाएंगे। ठीक, तो बस टाइपिंग करते समय आप फोकस बनाए रखिए, इधर उधर के बातों को, मान लीजिए कि कहीं दिन में कहीं कुछ भी हुआ हो, अब वही बात सोचकर टाइपिंग करें तो कभी टाइपिंग नहीं होगी। ये बात ध्यान में रखना है। और एक बात, आपको स्पीड पे काम नहीं करना है, एक्यूरेसी पे काम करना है। एक्यूरेसी सही रहेगा तो स्पीड अपने आप बढ़ेगा।